ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਗੱਲ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਟੀਵੀ। ਮੈਂ ਨਤਿਕਾ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਖਬਰਨਾਮਾ ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਅਸ਼ਤੀ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਸੀਨੀਅਰ ਸਟਾਰ ਧਰਮਿੰਦਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਸਨੀ ਦਿਓਲ ਲਈ ਭਰ ਗਰਮੀ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ। ਕਾਂਗਰਸੀ ਆਗੂ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਲਈ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਪਹੁੰਚੇ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ। ਮਜ਼ਾਕੀਆ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਅਤੇ ਬਾਦਲ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਸਾਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ। ਸਾਬਕਾ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕਾਂਗਰਸ ਸ੍ਰੀ ਐਚ ਐਸ ਹੰਸਪਾਲ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਫਜ਼ਿਲਕਾ। ਸਾਬਕਾ ਵਿਧਾਇਕ ਡਾਕਟਰ ਮਹਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਰਣਵਾ ਅਤੇ ਵਰਕਰਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਬੈਠਕ। ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ 13 ਦੀਆਂ 13 ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਜਿੱਤਣ ਦਾ ਦਾਅਵਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵੇਰਕਾ ਬਲਾਕ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਪੁਰੀ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਵਿਚਾਰ ਰੈਲੀ। ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਤਾਰ ਨਾਲ। ਸੀਨੀਅਰ ਸਟਾਰ ਧਰਮਿੰਦਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਸਾਨੀ ਦਿਓਲ ਦੇ ਲਈ ਭਰ ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ। ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਲੋਕ ਸਭਾ ਸੀਟ ਦੇ ਹਲਕਾ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਸਮੇਤ ਬੁੱਢੇ ਅਤੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂਤਾ ਲੱਗਿਆ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤਾ। ਉੱਥੇ ਧਰਮਿੰਦਰ ਨੇ ਵੀ ਮੰਚ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਆਏ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਸਨੀ ਦਿਓਲ ਦੀ ਜਿੱਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਹੋ ਸਕੇ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਪਟਿਆਲਾ ਪੈਗ ਮਾਰ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਈ ਕੁਝ ਕਰ ਦਿਖਾਉਣ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਧੀਆ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਧਰਮਿੰਦਰ ਬਟਾਲਾ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਲਈ ਦੂਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਕੁਝ ਅਲੱਗ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਭਾਜਪਾ ਅਤੇ ਅਕਾਲੀ ਮੰਚ ਤੇ ਹੀ ਸੈਲਫੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੜਪ ਪਏ। ਚਲ ਪੜੇ ਹੈ ਤੋ ਪਹੁੰਚੇਗੇ ਵੀ, ਪਹੁੰਚ ਕਰ ਸਜਾਏਗੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਚਲਤੇ ਹੋਏ ਰੁਕ ਜਾਏ, ਦੇਖੇ ਕਹਿ ਉੱਠੇ ਵਾਹ, ਔਰ ਗੂੰਜ ਵਾਹਵਾ ਦੀ, ਫਿਰ ਗੂੰਜ ਉੱਠੇ ਜਹਾਂ ਵਾਹ ਕਹਾਂ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਸਨੀ ਦਿਓਲ ਨੂੰ ਜਿਤਾਵੇ ਸੋਹਣਿਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਵੀ ਜਾਊਂਗਾ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜਾਇਜ਼ ਮੰਗਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸਰਕਾਰ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਵੀ ਬੋਲੀਆਂ ਕਰਾਵਾਂਗਾ, ਜਾਇਜ਼ ਮੰਗਾਂ। ਔਰ ਫਿਰ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਮੇਰੀ ਦੋਸਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪਟਿਆਲਾ ਪੈਕ ਮਾਰੂੰਗਾ। ਲੋਕ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਤੋਂ ਕਾਂਗਰਸੀ ਉਮੀਦਵਾਰ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਅੱਜ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਰੈਲੀ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਣ ਦੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਾਕੀਆ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਅਤੇ ਬਾਦਲ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਵੀ ਸਾਧੇ। ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡਾ ਇਲਾਕਾ ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਬਾਰਡਰ ਏਰੀਆ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਪਿਛਲੇ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੇ ਦੇ ਨਾਮ ਲੱਗਦਾ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਕੰਮ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰਨਾ ਜਾਣਦੇ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਦਕਾ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਲੂਟ ਕਰਦਾ
ਛੋਟੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬੜਪਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਦੀ ਕਦਰ ਪਾਈ ਹੈ। मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू ने गुरदासपुर के लोगों नाल वादा किया कि वह जेकर सुनील नूं भारी मात्रा नाल जिताउणगे तां उह विधायक पाहरा नूं मंत्री बना के भेजणगे। इस मीटिंग विच वड्डी गिणती विच लोक शामिल होए। फिरोजपुर लोक सभा हल्के तो कांग्रेस पार्टी की आपसी गुटबाज नूं खत्म करन दे लई अज दिल्ली तो कांग्रेस हाईकमान वल्लों फिरोजपुर लोक सभा हल्के तो कांग्रेस पार्टी के चोण ऑबजरवर साबका सांसद अते साबका प्रधान पंजाब प्रदेश कांग्रेस श्री एच एस हंसपाल नूं फजिलका भेजा गया। जिन्होंने फजिलका के साबका विधायक डॉक्टर महेंद्र कुमार रेणवा अते वर्करा नाल बैठक की। इस दौरान साबका विधायक अते वर्करा ने कांग्रेस पार्टी वालों ऐलाने गए उम्मीदवार शेर सिंह घुबाया नूं टिकट देण ते ऑबजरवर की हाजिरी विच पार्टी हाईकमान से नाराजगी जाहिर की। इस मौके जिथे साबका विधायक डॉक्टर रेणवा ने कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार शेर सिंह घुबाया का विरोध करन दस्सिया, उत्थे ही कुछ कांग्रेस आगुआं वालों शेर सिंह की वड्डे मार्जन नाल हार होनी लाजमी दसी, पर एच एस हंसपाल दे विश्वास तो बाद डॉक्टर रेणवा ग्रुप ने राहुल गांधी दे हक विच वोटा पाउण दा एच एस हंसपाल नूं विश्वास दवाया। मुख मकसद इक्को ही है कि मोदी हटाओ, देश बचाओ, राहुल लियाओ, यही मुख मकसद। परेशानियां दसियां ने कोई, क्योंकि टिकट की चोन अखीरले मोमेंट तो हुई, जे साडे प्रेजेंट कैंडिडेट ने वो अजे दो चार दिन ही पहला दूजी पार्टी जो अकाली पार्टी जो कांग्रेस ज्वाइन की थी, मुड़ के फिर कांग्रेस की टिकट मिल गई। तो वो तो हाईकमान ने जो भी सोचा विनेबिलिटी करके कि विनेबिलिटी वेखना है, उन्होंने उन्होंने टिकट दे दी। पर एडी छेती उन्होंने जी लॉयल्टीज़ ने वर्करा नाल उन्होंने जी अपनी पुरानी दहासा सांझा ने उन्होंने एडी छेती खत्म नहीं सी कर सकते। तो कांग्रेस नाल एडी छेती दिनां ही तो गल हुई है, एडी छेती पहुँ के कांग्रेस नाल जुड़ना तो वाकई मुश्किल गल है। इन्हों पार्टी हाईकमांड ने भेजा इतने वर्करा की जी है मरम लाने वास्ते, तो सूदिंग इफेक्ट देने वास्ते आए है। सारिया गल् आई ने जिस तरीके का वह अहंकार है, तो अकाली दल में पहला वो मुंडे बिठाता वा कांग्रेसी वर्कर बहुत इस गल तो औखा हैगा। तो दूसरा जी आत्म सम्मान की गल हैगी, अजकल के जमाने कोई व्यक्ति जो वोट कहना जी नहीं देंगे, सो सारे ने मन बनाया से भी इनू बायकाट करांगे असी। लेकिन हुण प्रधान जी ने रिक्वेस्ट की है सारे नू कि तुसी इनू गवाही नू वोट ना दिओ, राहुल गांधी जी नू प्रधानमंत्री देखना चाहते हो तो वोट दिओ और कैप्टन साहब के हाथ मजबूत करो। असी जरबर साहब नू दस्सिया गया कि कांग्रेस पार्टी ने साडे ते बहुत जास्तियां कीतियां, असी कांग्रेस पार्टी का 40 साल तो झंडा पकड़िया होया, पिंड च दरियां बिछाउने आ, बूथ लेवल ते काम करदे आ, मेरे फादर तो लग के अज मैं तीसरी पीढ़ी तक कांग्रेस पार्टी सेवा कर रहा। लेकिन फिर भी कांग्रेस पार्टी ने साडे ते जास्तियां करके साडे ते झूठे परचे दर्ज करा के मैनू जिहड़ा फाजिलका जेल भिजवाया गया, इस तो फिरोजपुर जेल भिजवाया गया। साडी जिहड़ी इह च कोई गलती है तो सानू कढ़ी जाण दी, लेकिन सानू पार्टीबाजी होके कांग्रेसियां ने ही सानू अंदर कराया। तो साडे हलके जिहड़ी सी असी साडे पिंड च जिहड़ी टिकट दित्ती है वह गलत दित्ती गई हैगी है, क्योंकि वह पहलां भी अकाली दल दे हैगे है, अकाली दल दे रह के उन्होंने कांग्रेस से जास्ती की, हुण कांग्रेस से आके उन्हें उही पश्चिम फिर लहराना चाहते हैं, ये असी कदे बर्दाश्त नहीं करांगे जी। एच एस हंसपाल ने भी कांग्रेस वर्करां दा दर्द समझदिआं अपने संबोधन विच हैरानी प्रकट की थी कि एक दिन पहला जो व्यक्ति पार्टी विच शामिल होया उसनू पार्टी ने टिकट दे दी। उन्होंने कहा कि यह राहुल गांधी का फैसला सी, ते उन्होंने कहा कि अज कांग्रेस दे राज विच ही कांग्रेसी वर्करां ते जुलम हो रहे ने। इस मौके पर एच एस हंसपाल ने कहा कि उन्होंने वर्करां की मुश्किल सुन के पार्टी हाईकमान को रखे और डॉक्टर रेणवा ग्रुप का साथ देंगे। इस मौके डॉक्टर महेंद्र कुमार रेणवा ने कहा कि पार्टी का वर्कर अपने उपर होए जुल्मां नूं लैके नाराज सी, पर हुण राहुल गांधी नूं प्रधानमंत्री देखण दे लई उह तनदेही नाल पार्टी दा साथ देणगे। उत्थे ही इकट्ठे होए वर्करां ने दस्सिया कि उहनां नूं कांग्रेस पार्टी दे आगूआं ने ही नजायज़ परचियां विच फसा रख्या अते पार्टी दी उम्मीदवारी भी उसनूं दित्ती सी जिस ने उहनां ते परचे करवाए, जिस कारण उह विरोध करदे हन। पंजाब दे विच लोक सभा चोणां दे विच कुझ घंटे रहि चुके ने अते उत्थे ही कांग्रेस सरकार पंजाब प्रदेश दीआं 13 दीआं 13 लोक सभा सीटां जित्तण दा दावा कर रही है, पर लोक सभा सीटां नूं लै के कांग्रेस पार्टी विच पिछले दिनी खिच्चातानी दे बाद होई उछल कुद ते पार्टी कमान तों विधायकां दी चल रही नाराजगी ने पंजाब विच कांग्रेसी सीटां दा
गणित जोड़ खराब करके रखे। असं जानते हैं कि पिछले काफ़ी लंबे समय तो मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह और साबका बिजली मंत्री और विधायक कपूरथला राणा गुरजीत सिंह विचकार मतभेद चलता आ रहा है। इस चलते हल्का कपूरथला खेत्र में विधायक वालों खडूर साहब सीट तो कांग्रेसी उम्मीदवार जसबीर सिंह डिंपा के हक में चोण गतिविधियां थमिया आने की चर्चा का विषय बन चुकी। इलैक्शन के लोगों को वोट की वरतों करने वास्ते बेनती हार्दिक निवेदन हार्दिक सद्दा मैं दे रहा भाई तुम वोटा पाओ वोटा पाओ वोटा पाओ वोटा तो बिना ठीक नहीं। लोकतंत्र की जी मर्यादा वा वो ये दब दिंदी है भी वोटा पाओ। दूसरी बेनती है बई जिथे तक तुहाडे लांडरड दी गल है उहदे विच जे मजबूत शासक होएगा जे चंगी सेध देण वाला शासक होएगा तो फिर लांडरड नूं भी नत्त पाई जा सकती है। असीं सारिआं ने चाहे वह कोई जात धर्म ते पार्टी का बंदा होए पांच सत सत बंदिआं दी इक कमेटी शायद दी ऑर्गेनाइज कीती है। साडे वाल्मीकि संघर्ष मोर्चा दे अध्यक्ष पंजाब दे भी कोल खड़े है ये भी अपने घर में तो दसोंगे। असी 20-25 बंदिया की एक कमेटी ऑर्गेनाइज की है और जेड़ी कमेटी किसी ना भी धक्का होगी असी उहदे नाल खड़े हैं। चाहे मैं कांग्रेसी हाँ अगर कांग्रेसी बंदा किसी कांग्रेसी ने धक्का कर रहा असी तद भी बरखिलाफ खड़े हैं। जे कोई बीजेपी वाला किसी ने धक्का कर रहा असी फिर भी बरखिलाफ खड़े हैं। इस करके अज के भयभीत माहौल चो निकलन वास्ते ये गल्लां आपां नूं करनियां जरूरी है। लोगों के बीच इस गल का प्रचार प्रसार मांग की थी कि चार रिजर्व सीटों में लोकसभा दी दो सीटा वाले की संभाली दी जा कुछ कारण करके हाईकमान ने सानू सीट नहीं दी असी विरोध भी किया लेकिन विरोध तो बाद पंजाब के मुख्यमंत्री साहब ने सानू बुलाया असी अपनी टीम लेके गए 15-20 मिनट साड़ी उन्होंने गलबात हुई उन्होंने महसूस किया कि चलो साढ़े तो गलती हो गई है कि अगली बार तुहानू जरूर मिलेगी। लेकिन पार्टी के बहुत कुछ यहोजी गल् होंगे अहदे होंगे है कि पार्टी अपने वर्करा आगू खुश कर सकती है। इस करके फिर असी सोचिए कि जो साड़ी हाईकमान कह रही है क्योंकि असी एक वो वर्कर हाँ कांग्रेस पार्टी के असी कांग्रेस पार्टी साढ़े कण कण वसी हुई है क्योंकि साढ़े दादियों तो पड़दादियों तो लैके असी कांग्रेस में होंगे हैं। इस करके असी कप्तान साहब की गल मनी कि असी पूरे पंजाब के अपनी कांग्रेस पार्टी का प्रचार कर रहे हैं कि वध तो वध वोटा कांग्रेस पार्टी उत्थे ही पिछले लंबे समय तो कपूरथला विच कमजोर कानून अवस्था पिछड़े वर्ग के सीनियर कांग्रेसी नेता नूं टिकट ना देना दूजे पासे हल्का कपूरथला विधायक वालों खडूर साहब की सीट तो कांग्रेसी उम्मीदवार जसबीर सिंह डिंपा के हक में चोण प्रचार खुल के ना करन दे सवाल ते कपूरथला सीनियर कांग्रेसी नेतावां ने दबी जुबान विच मन्निया कि लोकसभा चोण विच पार्टी नूं किते ना किते खामियाजा भुगतना पै सकता है। लोकसभा चोणां दे चलदे भाजपा श्रोमणी अकाली दल दे सांझे उम्मीदवार हरदीप सिंह पुरी दे पक्ष विच श्रोमणी अकाली दल दे हलका इंचार्ज अते साबका चेयरमैन गुरप्रीत सिंह रंधावा की अगुवाई में अमृतसर के वेरका ब्लाक में एक विशाल रैली करवाई गई जिस विच लोकसभा उम्मीदवार हरदीप सिंह पुरी अते राज कायक अते दिल्ली तो भाजपा के उम्मीदवार हंसराज हंस ने विशेष तौर पर शिरकत की। इस मौके श्रोमणी अकाली दल के शहरी प्रधान गुरप्रताप सिंह टिक्का वालों हरमनप्रीत सिंह नूं सर्कल वेरका के प्रधान नियुक्त किया गया। जिते कि बड़ा माण वेरका वासी हमेशा ही श्रोमणी अकाली दल देंगे अज पुरी साहब का असं इतने इकट्ठ करवाया तो सगन ने बहुत व्डा उन्होंने हुलारा दिता है तो उन्होंने जित को यकीनी बना के उन्होंने विश्वास दवाया। मैं समझना जो हरदीप पुरी जी श्री अमृतसर साहब का विकास कर सकते हैं वो किसी भी पार्टी के कोल उन्होंने मुकाबले का कोई कैंडीडेट नहीं गा कोई लीडर नहीं गा और लोगों ने उन्होंने पूरा विश्वास के नाल इतों एक मन बना लिया श्री अमृतसर शहर के कोल उन्होंने जिता के और लोकसभा के भेजना है ताकि जो अमृतसर की आवाज़ बन के उसे घूम सकन और अमृतसर डिवेलपमेंट वास्ते वो तो वह जो अपना उसे योगदान जरा पा सकन और अज जो सारी टीम ने इतने अज टिक्का जी साढ़े प्रधान जी हनी जी हंसराज हंस जी सारे ने अ शमूलियत की और उन्होंने सारे ही हाजरी के संगत ने विश्वास दवाया कि हरदीप सिंह पुरी जी मेरे कस्बे जो कि बहुत बहुत भारी बहुत मात्रा जी ताकि अच्छा रैली भी हो जी हरदीप पुरी की सी जाना जी ईमानदार सब कैंडीडेट मिले अभी पूरे जोश।
ਸ਼ਾਹ ਅਤੇ ਪੂਰਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜੋ ਹੁਣ ਵੇਵ ਬਣ ਰਹੀ ਆ ਸਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਆ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪੂਰੇ ਜ਼ੋਰ ਸ਼ੋਰ ਨਾਲ ਲੀਡ ਕਰਨਗੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਵਾਰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਕਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਸੀਨੀਅਰ ਸਟਾਰ ਧਰਮਿੰਦਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਸਨੀ ਦਿਓਲ ਲਈ ਭਰ ਗਰਮੀ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ। ਕਾਂਗਰਸੀ ਆਗੂ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਲਈ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਪਹੁੰਚੇ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ, ਮਜ਼ਾਕੀਆ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਅਤੇ ਬਾਦਲ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ ਸਾਧੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ। ਸਾਬਕਾ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕਾਂਗਰਸ ਸ੍ਰੀ ਐਚ ਐਸ ਹੰਸਪਾਲ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਫਜ਼ਿਲਕਾ। ਸਾਬਕਾ ਵਿਧਾਇਕ ਡਾਕਟਰ ਮਹਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਰਣਵਾ ਅਤੇ ਵਰਕਰਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਬੈਠਕ। ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ 13 ਦੀਆਂ 13 ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਜਿੱਤਣ ਦਾ ਦਾਅਵਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵੇਰਕਾ ਬਲਾਕ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਪੁਰੀ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਵਿਚਾਰ ਰੈਲੀ। ਅੱਜ ਦੇ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਫਿਲਹਾਲ ਇੰਨਾ ਹੀ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਧੰਨਵਾਦ।